মতলব ইতনা বড় কোয়ান্টিটি 40 রুপিস অনলি 40 রুপিস মে ফোন দেখো যখন দেখছো যে পোস্টারগুলো লাগানো আছে না 40 টাকা চিকেন বিরিয়ানি তখন আমাকে অনেকে ব্যাঙ্গল করতে বিদ্রুপ করতে যে 40 টাকা হয়তো মরা মুরগি বা ভাগাড়ের মুরগি পাওয়া যায় অনেকে বলতো হে হোয়াটসঅ্যাপ গাইস আই হোপ ইউ অল আর গুড সো আজ আমরা যা রে দমদম স্টেশন 40 রুপিস কি বিরিয়ানি টেস্ট করনে दमदम स्टेशन के पास जो नियर काका की बिरयानी फेमस है तो जाते हैं वहाँ पर टेस्ट करते हैं और आप लोगों को बताते हैं कैसा एक्चुअली टेस्ट है। सो गाइज हम लोग पहुँच चुके हैं काका के शॉप के पास। दमदम के स्टेशन के ऑपोजिट में ही अभी है उनका शॉप और आप लोगों को दिखाते हैं कि कैसा एक्चुअली 40 रुपीज़ में। बहुत जन का सोच में अभी यही चल रहा है कि एक्चुअली 40 रुपीज़ में बिरयानी कैसे दे पा रहे हैं, तो वही टेस्ट करने के बाद और कुछ रिव्यूज़ भी लेंगे, कुछ कस्टमर का रिव्यूज़ भी लेंगे और आप लोग बताएंगे एक्चुअल 40 रुपीज़ में बिरयानी वैल्यू फॉर मनी है कि नहीं, वो आप लोगों को बताया जाएगा। सो गाइस अभी हम लोग हैं वही काका, फेमस काका जो हमारे साथ हैं अभी, तो उनसे कुछ बात पूछ लेते हैं कि क्या एक्चुअली 40 रुपीज़ में कैसे वो मैनेज कर रहे हैं। तो आपको कैसा लग रहा है 40 रुपीज़ में बिरयानी को मैनेज करके देना, मतलब चिकन आलू और एक बिरयानी इतना क्वान्टिटी कैसे मैनेज करके दे? দেখো এটা অ্যাকচুয়ালি কী বলো তো, আমার একটা মনের পরিকল্পনা ছিল, প্রথম তো যখন আনলক শুরু হয় তখন আমি এখানে বিরিয়ানির দোকান দিই। এখন দেখো যখন দেখছো যে পোস্টারগুলো লাগানো আছে না 40 টাকা চিকেন বিরিয়ানি, তখন আমাকে অনেকে ব্যাঙ্গল করতো বিদ্রুপ করতো যে 40 টাকা হয়তো মরা মুরগি বা ভাগাড়ের মুরগি পাওয়া যায়। হ্যাঁ অনেকে বলতো, কিন্তু আমি সেই সব কাস্টমারদের বলতাম যে দাদা আপনারা একবার খেয়ে দেখুন, যদি ভালো লাগে তো পয়সা দেবেন, যদি ভালো না লাগে তো পয়সা দেবেন না। সেইভাবে রেসপন্স করতে করতে আমার 100 প্লেট সেল গিয়ে দাঁড়ায়। আজ থেকে ঠিক 3 মাস আগে পর্যন্ত কথা বলছি, আমার 100 প্লেট সেল এসে দাঁড়ায়। তা যে কোনো কারণেই হোক না কেন, দেখো ওপর বার ঈশ্বর বলতে একটা জিনিস আছে, সবাইকেই মানতে হবে। বাবা মাকেও যেমন ভক্তি শ্রদ্ধা করতে হয় তেমন ঈশ্বরকেও করতে, ঈশ্বরের মাধ্যমেই আমরা সবাইকেই পাই। তা ঈশ্বরের মাধ্যমেই আমি কাউ না কাউকে পেয়েছিলাম। ঈশ্বর হয়তো কৌস্তবকে আমার কাছে পাঠিয়েছিলো, তাহলে কৌস্তবের কাছে আমি কৃতজ্ঞ, কারণ কৌস্তব আছে বলেই আজকে আমি মাটির তলার পায়ের জমিটা আমার শক্ত হয়েছে। এবং তোমরা একের পর এক কৌস্তবের থেকে খবর পেয়ে তোমরা একের পর এক সব যত মিডিয়া আছে সবাই তোমরা আমার কাছে এসেছো। তোমাদের প্রত্যেকটি সোশ্যাল মিডিয়াকে আমি আমার আন্তরিক ভালোবাসা কৃতজ্ঞতা অভিনন্দন জানাই, কারণ তোমরা যদি না থাকতে আজকে, তোমরা যদি না আসতে তাহলে কিন্তু আমি এই জায়গাটা খুঁজে পেতাম না। মানে এমনি সোশ্যাল মিডিয়া এমনি ভাইরাল হয়ে তোমার মনে হচ্ছে কি এই এই পাওয়ারটা ইন ফিউচার অনেক কাজে আসবে? 100 বার 100 বার, কারণ একশো বার। এখন সবচেয়ে আরেকটা বড় কথা কি বললাম না, তোমাদের থেকেই সব কিছু পেয়েছি আমি। সবচেয়ে বড় পাওনা কোথায় জানো তো, মানে আমার বলে তোমাকে বোঝাতে পারবো না, এত লোককে আমি কোনোদিন একসাথে পাইনি। এইটা আমার কাছে সব চাইতে বড় পাওনা, আমার কাছে আর কিছু পাওনা নেই, আমার জীবনে সব পাওনা হয়ে গেছে। কেন বলতো, এত লোককে তুমি কোনোদিন পাইনি, মানে লাইফে একটা অ্যাচিভমেন্ট করে যায়। হ্যাঁ 100 বার। হ্যাঁ আমি এখান থেকে 1 টাকা ইনকাম করি কি 2 টাকা ইনকাম করি সেই প্রশ্নই আমি করতে না। এত লোক তোমাকে ভালোবাসে, এত ভালোবাসা সম্মান করে তোমাকে, এটা একটা বড়। और वो ये सर्व करके वो अंदर से अपने को बहुत ज़्यादा हैप्पी फील कर रहे हैं, उनका लाइफ का सबसे बड़ा अचीवमेंट है ये। सो गाइस थैंक यू सो मच काका, हम चेस्ट अब अपने बार बिरयानी टेस्ट करबो 100 बार। बिरयानी टेस्ट करके आपको बताते हैं कैसा है क्वालिटी। सो गाइस अभी जा रहे हैं थोड़ा टेस्ट करते हैं, ये मिला है बिरयानी हम लोग को और राइस नॉट बैड, इट्स रियली गुड, टेस्ट भी अच्छा है। आलू सॉलिड मेल्ट हुआ है, मैं वो दिखाना चाहूँगा, मतलब एक बार काटने से देखिए सॉलिड मेल्ट हुआ है। चिकन का पीस भी जो दिया है देख लीजिए, सॉलिड, मतलब इतना बड़ा क्वांटिटी 40 रुपीज़ ऑनली 40 रुपीज़ में, और चिकन भी अच्छा मेल्ड हुआ है। देखिए सॉलिड पीसेस हैं। और सौरभ भी खा रहा है, सौरभ भी बताएगा अपना रिव्यू कैसा है। 40 रुपीज़ में तेरे को लगता था कि तो 40 रुपीज़ में बिरयानी मिलेगा तेरे को? सबसे बड़ा बात यही है कि मेरे को कभी लगा नहीं मैं 40 रुपये में कभी बिरयानी खाऊंगा, ठीक है। तो
40 रुपये में बिरयानी का मुझे तो बहुत मज़ा आ रहा है, लेकिन एक बात बोलूँगा, घर का खाना जैसा लग रहा है, ये जो होता है घर का खाना तो ज़्यादा रीच नहीं है, ज़्यादा रीच नहीं है, खा के जो सुकून मिलता है ना वो टेस्ट मिलेगा आपको, ठीक है, उतना ये नहीं है, ऑयली नहीं है उतना, ये भी नहीं ऑयली नहीं है, ज़्यादा ये भी नहीं है, वो जो होता है हम लोग का अंदर गैस वैस वगैरह वो नहीं होता, तो आप लोग सबको इन्जॉय करते हैं, बच्चा भी कोई भी बच्चा को भी आप खिला सकते हो। मतलब काका ऐसे ही फेमस नहीं हुए हैं, काका क्वांटिटी और क्वालिटी दोनों मेंटेन कर रहे हैं, दैट इज़ व्हाई कि काका इस जगह इतना क्वांटिटी 40 रुपीज़ में, और चिकन का भी पीसेस बड़ा है, लगभग अच्छा खासा होगा 70-80 ग्राम का होगा, फिर से कम 2-3 किलो का होगा कुछ ज़्यादा हो गया, नहीं क्वालिटी रियली गुड। अब पूरा खाते हैं और नेक्स्ट जो काका का एक शॉप है उसमें दिखाते हैं चिली चिकन और फ्राइड राइस। गाइस अभी हम लोग कुछ कस्टमर रिव्यूज लेते हैं कि एक्चुअली 40 रुपीज़ की बिरयानी वो लोग भी टेस्ट कर रहे हैं, उन लोगों से पता करते हैं कि एक्चुअली उसका टेस्ट कैसा है। तो आप जो 40 रुपीज़ में खा रहे हैं तो कैसा लग रहा है? 40 रुपीज़ में 40 रुपीज़ की माफी क्वालिटी बहुत ही अच्छा है, और हम लोग तो बेलबुड़िया से आए हैं, तो काफ़ी बहुत यूट्यूब में ब्लॉग देखा है और एफ बी में भी देखा है, बहुत ही अच्छा बिरयानी है। तो आपको लग रहा है कि जो 40 रुपीज़ का बिरयानी क्वालिटी जो मिल रही है यहाँ पर बहुत ही अच्छा है? हाँ, 40 रुपीज़ की माफी बहुत अच्छा है, चिकन पूरा अच्छा से बॉइल्ड हुआ, सब कुछ हुआ, चिकन आलू अच्छे से बॉइल्ड हुआ है, और क्वांटिटी भी बहुत बढ़िया है, मैंने जो आप 40 रुपीज़ खा रहे हैं तो उसकी वैल्यू फॉर मनी है। थैंक यू सो मच। तो गाइस यहाँ पर बहुत सारी भीड़ है, और जो भी आ रहे हैं वो ही टेस्ट करके बोल रहे हैं एक ही बात, यहाँ पर जो 40 रुपीज़ में बिरयानी मिल रही है शायद कहीं नहीं मिले। गाइस ये है 40 रुपीज़ का फ्राइड राइस, मेरा भाई गेव भी दे रहा है, ठीक है टेस्ट करते हैं। क्वांटिटी और क्वालिटी दोनों बेस्ट है, मतलब मिक्स राइस इस तरह का चिकन का पीसेस मैं दिखाना चाहता हूँ, काफ़ी बड़ा बड़ा पीसेस है यहाँ पर देख सकते हैं आप, एक चिकन पीसेस देख रहे हैं, चिली चिकन का बहुत बड़ा पीस, और चिली चिकन का पीसेस भी बहुत बड़ा है, 40 रुपीज़ इसका प्राइस है, 40 रुपीज़ और चिली चिकन का 20 रुपीज़, तो ये प्राइजेस ये अलग काउंटर में है, काउंटर बड़ा हो रहा है, और काका ने ऑलरेडी बताया है कि 8 तारीख से एक नया कोशिश कर रहे हैं वो कि एवरी डे वो सर्व कर पाए 59 रुपीज़ में, वो एक राइस एक कॉम्बो वो ऑर्गेनाइज़ कर रहे हैं, तो वो वीडियो में आपको मिलेगा ही ज़रूर, वो आप देख लीजिएगा, नहीं तो कोशिश करूँगा मैं उसका भी एक वीडियो डालने का। बस ओ लुक एट दिस भाई, मतलब 40 रुपये में प्रॉन भी मिल रहा है आपको, वेट प्रॉन भी है इसके अंदर में, मतलब रियली मतलब मैं नहीं जानता था कि इसके अंदर प्रॉन भी मुझे मिलेगा, लेकिन रियली सच में मैंने एक चिकन इतना सारा मिक्स वेजिटेबल्स है इसके अंदर में, और प्रॉन भी है। गाइस जो जो बोलता था 40 रुपीज़ में कि नहीं मिल सकता, बहुत कुछ मिल सकता है यार, सुनो बाबू हमको मजा है, भूख लग गया है, मैं पता है कौन खाने के लिए बैठा कर रहा है, लेकिन हम खा लेंगे इसको, और सोला भी थोड़ा टेस्ट करके आपको बताएगा। देखिए ये खाना तो मेरा ऐसे ही फेवरेट है, ठीक है, क्योंकि वो फ्राइड राइस पर बहुत बड़े भक्त है, चलो इसके अब ग्रेवी भी दे रहे हैं उसको, अब तुम टेस्ट करके बताओ कैसा है। ओ मैंने चिकन चिली चिकन का चिकन नहीं टेस्ट किया है, टेस्ट करके बताता हूँ, रियली बहुत अच्छा है, मतलब टेस्ट भी बहुत अच्छा है, इसका प्राइस ओनली 20 रुपीज़। चिली चिकन का जो टेस्ट है ना उसको जब गजब टेस्ट, इसका ग्रेवी का गजब लग रहा है, तो गाइस आप लोगों को एक ही रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, अगर इस तरह का वीडियो देखना चाहते हो तो सब्सक्राइब कीजिए। इसका फेवरेट डिश है गाइस, तो ये रुक नहीं सकता, तो आज के वीडियो यहाँ तक ही, नहीं नहीं हो गया तू खा ले, आज का वीडियो यहाँ तक ही, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।